में 2013 में जो झीरम घाटी की घटना हुई थी, उसके बाद से दरबा डिवीज़न में उनकी काफ़ी टेरर था। परंतु उसके बाद लगातार जो काम हुए हैं और उसके लगातार जो ऑपरेशन, साथ ही साथ जो गिरफ्तारियां और जो सरेंडर हुए हैं, उसके कारण से दरबा डिवीज़न कमज़ोर हुआ है। परंतु मैं ये कहना चाहूँगी, पुनः दरबा डिवीज़न उसको रिवाइव करने के लिए लगातार उनके द्वारा प्रयास किया जा रहा है, नक्सलियों के द्वारा। और उनके द्वारा बहुत सारे कमांडर, बहुत सारे कैडरों को चेंज किया गया है और लगातार उनके द्वारा रिवाइव। परंतु हमारे द्वारा भी प्रयास यही है और उनके द्वारा लगातार हम ऑपरेशन और उनके द्वारा हमारे द्वारा जो उनके खिलाफ जो गांव में जो कम्युनिटी पुलिसिंग के माध्यम से हम जो सेंसिटाइजेशन कार्यक्रम करते हैं, जन जागरूकता का, उसके द्वारा हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि पुलिस और सुरक्षा बल ग्रामीणों के सहयोग के लिए है, उनके सहायता के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए है। और जो नक्सलियों के द्वारा जो रिवाइवल की कोशिश की जा रही है, उसका हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि पुनः रिवाइव नहीं हो, और लगातार उस क्षेत्र में दरबा डिवीज़न में ऑपरेशन भी कर रहे हैं। पिछले 2 वर्ष में अगर हम देखेंगे, वर्ष 2017 और वर्ष 2018 में नक्सलियों के विरुद्ध लगातार यहाँ पे बस्तर रेंज में ऑपरेशन चलाए गए, जिसमें जो जिला पुलिस, उसके साथ साथ जो यहाँ पे CAPF, जिसमें CRPF, ITBP, BSF और SSB तैनात हैं, उनके द्वारा भी लगातार एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स के तहत यहाँ पे ऑपरेशन चलाया गया। और ऑपरेशन में बहुत महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ हासिल हुई, जिसमें DBCM रैंक से लेके एरिया कमेटी मेंबर, साथ में प्लाटून और बटालियन के बहुत सारे जो महत्वपूर्ण नक्सली कैडर थे वो मारे गए, और जिसके कारण से नक्सलियों को हम पीछे धकेलने पे मजबूर किए। और इस बात का खुलासा नक्सली अपने लिटरेचर में और उनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उससे भी पता चलता है कि नक्सली को काफ़ी पिछले 2 वर्षों में नुकसान हुआ। साथ ही साथ हमने 2018 का विधानसभा चुनाव बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से, फ्री एंड फेयर तरीके से कराया और बिना कोई उसमें इंसिडेंट हुए, एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। इसी प्रकार से वर्ष 2019 में हमने लोकसभा चुनाव भी शांतिपूर्ण तरीके से कराया। परंतु मैं कहना चाहूँगा कि कुछ क्षेत्रों में नक्सलियों का जो दहशत था, जैसे वो दरबा डिवीज़न हो या ईस्ट बस्तर डिवीज़न हो, जिसके जो महत्वपूर्ण कैडर, जैसे ईस्ट बस्तर डिवीज़न में जो कि बिलास नाम के उर्फ कैलाश, जिसका यहाँ पे काफ़ी टेरर था ईस्ट बस्तर डिवीज़न में, बारसूर और पूरा माडूम क्षेत्र में, वो उसको ख़त्म करने में महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल हुई। साथ ही साथ दरबा डिवीज़न के बहुत सारे महत्वपूर्ण कैडर और इसके अतिरिक्त बहुत सारे जो महत्वपूर्ण कैडर थे जिनको हमने गिरफ्तार किया, और बहुत सारे जो पुलिस की जो यहाँ पे जो नक्सलियों के विरुद्ध नीति चल रही है और जो शासन की जो पुनर्वास नीति है, उससे प्रभावित होकर बहुत सारे लोग सरेंडर भी किए। तो सरेंडर होने में बहुत सारे जो नक्सलियों में कमांडर स्तर के थे या एरिया कमेटी मेंबर स्तर के थे, या बहुत सारे जो बटालियन या अथवा प्लाटून में काम करते थे, उनके द्वारा भी सरेंडर किया गया। इस प्रकार से हम देखेंगे तो चाहे वो नक्सलियों के विरुद्ध ऑपरेशन में और जो ऑपरेशन होते हैं, जो इनकाउंटर होते हैं, उसमें जो उपलब्धि, साथ ही साथ हमारी जो कम्युनिटी पुलिसिंग यहाँ पे चलती है 7 जिलों में, और जिसमें हमारा प्रयास रहता है कि किस प्रकार से लोगों के साथ एक जुड़ाव हो, लोगों के साथ एक जीवंत संवाद कायम हो, और उस संवाद से हम ये बताने की कोशिश करते हैं या विश्वास दिलाने की कोशिश करते हैं कि जो भी फोर्सेस या जो भी पुलिस यहाँ पे है, यहाँ के गांव वालों के, यहाँ के ग्रामीणों की सुरक्षा के लिए, उनके सहयोग के लिए है, और साथ ही साथ में उनके कंधे से कंधे मिलाकर के उस क्षेत्र का विकास में जो भी योगदान सुरक्षा बलों या पुलिस की हो सकती है, उसके लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। और मुझे लगता है कि पिछले 2 वर्षों में हमने ग्रामीणों में एक विश्वास दिलाने में कायम हुए, जिसके कारण से बड़ी संख्या में ग्रामीण आज जो पहले कैंपों में आने से कतराते थे या थाने में आने से कतराते थे, बड़ी संख्या में थाने अपनी शिकायत लेके आ रहे हैं, और साथ ही साथ वो चाह रहे हैं कि उनके क्षेत्र का भी बाकी अन्य क्षेत्रों की तरह विकास हो। और इसके लिए वो लगातार नक्सलियों के विरुद्ध खड़े भी हो रहे हैं और नक्सलियों का विरोध भी कर रहे हैं, जिसके कारण से बहुत सारे अंदरूनी क्षेत्रों में सड़कों का निर्माण हुआ, और साथ ही साथ अन्य जो विकास के काम थे वो भी अंदरूनी क्षेत्रों में उसके कारण से संभव हो पाया है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि पिछले 2 वर्षों में हमने नक्सलियों के विरुद्ध एक अच्छा काम किया है, और नक्सलियों के विरुद्ध एक महत्वपूर्ण उपलब्धियां भी हासिल हुई हैं, चाहे वो ऑपरेशन हो, इनकाउंटर हो, चाहे गिरफ्तारियां हो, चाहे सरेंडर में, या जो उनके द्वारा जो आईडी, जो उनका मेन हथियार है, उसको भी हमने डिडक्ट करने में महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की हैं। बहुत बड़ी संख्या में हमने आईडी को रिकवर किया है। परंतु मैं यहाँ पे यह भी कहना चाहूँगा कि
अभी भी नक्सल समस्या सबसे बड़ा चैलेंज बस्तर रेंज का है और शांति स्थापित करने के लिए सबसे बड़ी जो मुख्य बाधा है वो नक्सलियों का संगठन है और उसके द्वारा लगातार जो यहाँ पे विकास का विरोध किया जा रहा है। वो चाहते हैं कि इस क्षेत्र में विकास नहीं हो, इस क्षेत्र में शिक्षा का प्रसार नहीं हो, इस क्षेत्र में स्वास्थ्य के जो केंद्र खोले जाएं वही नहीं खोले जाएं, जिससे कि ये क्षेत्र और विकसित रहे और जिसके कारण से उनके द्वारा यहाँ पे अपना शासन चलाया जा सके। परंतु मैं ये कहना चाहूँगा कि जो पुलिस है और जो प्रशासन है उनके द्वारा लगातार सहयोग से एक काम किया जा रहा है और लगातार हम अंदरूनी क्षेत्रों में लगातार बढ़ते जा रहे हैं, लगातार अंदरूनी क्षेत्रों में कैंप खोल रहे हैं तथा हम ग्रामीणों को जोड़ते जा रहे हैं। तो मुझे आशा है कि आने वाले वर्षों में जो ये काम हुए हैं निश्चय ही एक और अच्छा पॉजिटिव रिजल्ट देगा और भविष्य में आने वाले दिनों में यहाँ पे निश्चय ही शांति स्थापित होगी।